अस्सलाम वालेकुम जी। 6 बच्चे लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। बच्चे माशाल्लाह बड़े खूबसूरत हैं। ओड आइज़ भी है, ब्लू आइज़ भी है, गोल्डन आइज़ भी है। किसी भी भाई ने लेना है हमसे रब्ता कर सकते हैं। ये आपको 15,000 का बच्चा मिलेगा। माशाल्लाह बड़े ही क्यूट है। इसमें मेल भी मिल जाएगा, आपको फीमेल भी मिल जाएगा। ट्रिपल कोटेड है माशाल्लाह, फुल हेल्दी और एक्टिव है। इसमें 3 मेल है, 3 फीमेल है। जिस भाई ने जो भी लेना है वो हमें बता सकता है। 15,000 रुपये में ऑल ओवर पाकिस्तान कार्गो वेला, जिधर भी आप मंगवाना चाहते हैं मंगवा सकते हैं। कार्गो चार्जेस आपने खुद देने, इसके साथ एक छोटी टोकरी जो आपको बिल्कुल फ्री मिलेगी।